हेलो फ्रेंड्स, आज करते हैं ईटिंग डे। आज देखते हैं मैंने पूरा दिन क्या क्या खाया। सबसे पहले मैंने नाश्ता किया। नाश्ते में थे चाय, दाल के पकौड़े और कचौड़ियाँ थी। इसके बाद मैंने नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद मैंने खाया खाना। खाना के बाद मैंने पी कोल्ड ड्रिंक और खाए उसके साथ समोसे, जो कि बहुत ही टेस्टी थे। फिर उसके बाद मैंने खाए दही बल्ले। दही बल्ले भी बहुत ही टेस्टी थे। अगर आप लोगों को भी पसंद है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। अभी के लिए बाय बाय, लव यू ऑल।